थले आती है थोड़ी थोड़ी। इमारसी छाल है ना मारे नहीं यार थले तो दूंगा ना पानी उत्ते भी वैसे तालाब जो बने होती ना जो थले नहीं जैसे छाल मारी हो आजा जिगर ओए जिगर मारती हो माँ की फूटी आ गई दुनिया ला इधर कमीज शमीज सटसी है छाल थले वहाँ उन्हें सकती है वो जियो यार बात से स्टैंड जो तो जो ठोके तुम्हारी है या छाल मारे ये या मर्जी है नहीं वो मरना कितने में पाओ थले डूंगा पानी होया तो कुछ भी नहीं होना थले कितनी गिराई हो थले गिराई होई तो कुछ भी नहीं होना आजा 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 चल चल बेवकूफी भी दिलोरी की दिलोरी वो तो जड़ी मार के आते तुम मार डर गया डर गई या वो तो दोते खलो के मारती इतने खलो के यार जान रहे तो डॉक्टर हुआ है वो आंसू नहीं ਉੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਣਾ ਹੋਇਆ ਕੋਈ ਨਾ ਪਤਾ ਮਾਰਦੀ ਹੈ ਰੋੜੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜੇ ਛਾਲ ਖਲੋ ਕੇ ਮਾਰ ਖੋਲੇਗਾ ਉਹ ਚਾਹੀਏ ਉਹ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਕੈਮਰਾ ਉੱਥੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਲਾਓ ਜ਼ੂਮ ਘੱਟ ਕਰ ਜ਼ੂਮਿੰਗ ਘੱਟ ਕਰ ਪੂਰਾ ਆਵੇ ਥੱਲੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਤਨੀ ਬਸ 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 ਦਿਲ पे नहीं ना पीना उसमें सारे उसी नहीं भादरी मारसी है छाल तो रोड़ा ही माऊ नहीं रोने नाल कुछ नहीं आओ ऊपर जान नहीं काम करना नहीं काम करना आती हो आ रही हूँ सही जगह है आई वाह हूँ सही जगह में क्या
बारह जलोरी दाद देने जानी चाहिए हवा भी नहीं खिलौनी इस थोड़ा तो लग गया रोड नहीं हो लो रोड के नाम ही होए रोड के आए वटे होते लगसी है तेरे ने पाप थले दे आप है तो पानी नहीं तो कोई ना दे हाँ नहीं हुआ हाथ छोड़ दे पैंट साड़ी उसे वह वह के नजर फिर गई है आप जा रहा है डोल कदो ध्यान भी चाहिए मेरी नजर करने लगती है बड़ी हिम्मत है यार इसमें ओ जिया बबर जीवे ओ जीवे बबर तेरी डुला आवाज है नहीं आवाज ना इधर कान लगी गो बगी है बत्ती डाल हो चाहिए लाख लगा आसमान में कांड लगी ना लाग क्या नहीं कांड थले लगी पानी ने बेचे छाल मार दे डेढ़ बंदे ने इतना पकड़ जिम बढ़ाना जिम करना जाकर